بسم الله الرحمن الرحيم ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. محترم بھائیوں, اصول حدیث کے تعلق سے دس جو کل اس کے پہلے والے ہفتے بھی آپ کے سامنے بات آئی تھی اس کے بارے میں اور متواتر کے بارے میں بات چل رہی تھی, بات شروع ہوئی تھی متواتر حدیث کے بارے میں اور محدثین کے یہاں متواتر حدیث کسے کہتے ہیں یا جو بھی شریعت کی کتابیں ہیں یہاں تک کہ اصول فقہ کی جو کتابیں ہیں ان میں جب آپ پڑھیں گے حدیث کے بارے میں تو اس میں یہ بات رہتی ہے کہ یہ متواتر ہے اور یہ احاد ہے. اسی طریقے سے حدیث کی جو اصول ہیں اس کے بارے میں جو کتابیں لکھی گئی ہیں اس میں بھی یہ بات آتی رہتی ہے کہ یہ متواتر ہے اور یہ احاد ہے. تو متواتر سے کیا مراد ہے اس کے بارے میں بات شروع ہوئی تھی, جو باتیں ہم نے آپ کے سامنے بیان کی تھیں. پہلی بات یہ بیان کی تھی کہ وہ حدیث جس کو بڑی تعداد میں لوگوں نے روایت کیا, بڑی تعداد میں لوگوں نے روایت کیا ہو, جس حدیث کو روایت کرنے والے راویوں کی تعداد بہت زیادہ ہو. یہ پہلی بات ہے, روایت کرنے والے راویوں کی تعداد بہت زیادہ ہو, جسے عربی میں ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا ما رواہ عدد کثیر, ما رواہ عدد کثیر, جسے بڑی تعداد میں راویوں نے روایت کیا ہو, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ حدیث بیان کی تھی ایک بڑی تعداد میں صحابہ نے اسے روایت کیا, اس کے بعد صحابہ سے روایت کرنے والے جو تابعین ہیں انہوں نے صحابہ سے بڑی تعداد میں روایت کیا, کئی تابعین نے وہ حدیث صحابہ سے سنی, پھر تابعین سے جو روایت کرنے والے ہیں ان کی بھی بڑی تعداد ہے. تو یہ پہلی بات ہے اس کے اندر کہ بڑی تعداد میں لوگوں نے اسے روایت کیا. دوسری بات اس کے بارے میں آپ کے سامنے آئی تھی کہ اتنی بڑی تعداد جن کا جھوٹ پر اتفاق کر لینا یہ ممکن نہ ہو, پاسبل نہ ہو کہ یہ لوگ پورے مل کر کے سب یہ طے کر لیں کہ نہیں ہم کو یہ بات کہنی ہے اور سب جھوٹے طور پر آپس میں اتفاق کر لیں, ایسا ممکن نہ ہو. یہ دو باتیں آپ کے سامنے آئی تھی, اسی کے تعلق سے دو باتیں اور ہیں آج وہ آپ کے سامنے آئیں گے. تیسری بات یہ ہے اس کے اندر کہ اتنی بڑی تعداد اس سند کے ہر طبقے میں ہو, اتنی بڑی تعداد اس سند کے ہر طبقے میں موجود ہو. اب یہاں آپ کے سامنے دو چیزیں ہیں, ایک سند اور سند کا طبقہ, وہ دو چیز میں آپ کے سامنے واضح کر رہا ہوں کہ سند اور سند کا طبقہ کیا ہے. جب ہم پہلی حدیث پڑھ رہے تھے انما الاعمال بالنیات تو اس حدیث کی شرح میں آپ کے سامنے یہ بات آئی تھی کہ یہ حدیث روایت کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر بن خطاب صحابی, اور صحابی سے روایت کرتے ہیں القمہ بن وقاص سے روایت کرتے ہیں محمد بن ابراہیم سے روایت کرتے ہیں یحیٰ بن سعید انصاری. یہ پوری جو روایت ہے اسی کو کہا جاتا ہے سند, حدیثین کیا کہا جاتا ہے سند. اب اس میں اس حدیث کے اندر
یعنی جو انما الاعمال بالنیات ہے. عمر بن خطاب یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرنے میں اکیلے ہیں, ان سے روایت کرنے میں علقمہ اکیلے ہیں, علقمہ سے روایت کرنے میں محمد بن ابراہیم اکیلے ہیں, محمد بن ابراہیم سے روایت کرنے میں یحییٰ بن سعید اکیلے ہیں. تو یہ سند اسے متواتر نہیں کہا جاتا. تو تیسری کیا ہے سند, یہ جو سند ہے عمر, اس کے بعد علقمہ, اس کے بعد محمد بن ابراہیم, اس کے بعد یحییٰ بن سعید, اسی کو سند کا طبقہ کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ سند کا طبقہ, یعنی ایک پہلے تو ہو گئے صحابی جو روایت کر رہے ہیں, صحابی کے بعد روایت کرنے والے تابعین, تابعین میں بھی ایسا ہوتا ہے کبھی کہ ایک تابعی دوسرے تابعی سے روایت کرتا ہے, تو ان سے روایت کرنے والے دوسرے تابعی, ان سے روایت کرنے والے تبع تابعی, جو ترتیب ہے راوی کی اس کے لحاظ سے اس کو طبقہ کہا جاتا ہے. تو سند کا کہ ہر طبقے میں یہ تعداد, کثیر تعداد پائی جانی چاہیے. ایسا نہیں کہ کسی ایک طبقے میں تو بہت زیادہ تعداد ہے لیکن دوسرے طبقے میں وہ تعداد نہیں ہے, تو پھر اسے متواتر نہیں کہا جائے گا. پر متواتر کہنے کے لیے دو شرطیں آپ کے سامنے پچھلے ہفتے آئی تھی, دو کنڈیشن. ایک یہ ہے کہ اتنی کثیر تعداد, کثیر تعداد نے اسے روایت کیا ہو, اور دوسری کنڈیشن یہ ہے کہ یہ کثیر تعداد ایسی ہو کہ جھوٹ پر ان کا اتفاق کرنا ممکن نہ ہو. آج تیسری یہ کنڈیشن ہے کہ یہ کثیر تعداد سند کے ہر طبقے میں ہو. ٹھیک ہے, عربی میں میں آپ کو بھی دیتا ہوں, لوگ بھی بڑے عربی جانتے ہیں تو اس سے آسانی ہوگی. کہتے ہیں عربی میں اسے ہم فیکٹونا دیکھتے ہیں اس طریقے سے, تو پہلا طبقہ یہ صحابی کا طبقہ ہے,
तो यहां उमर अकेले है, इसे मुतवातिर नहीं कहा है। यही अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करने वाले कम से कम 10 सहाबी हैं, जैसे आपने इससे पहले मुझे मिसाल दी थी कि रफ़ई देन वाली हदीस को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज्यादा सहाबा ने रिवायत किया, जिसमें अशरे मुबशरा भी हैं। तो अशरे मुबशरा कितना हो गए? अकेला कोई रिवायत नहीं कर रहा, 10 है। तो 10 बल्कि वो तो मैं मिसाल पेश किया हूं, और भी ज्यादा सहाबा है उसके अंदर, उनमें से 10 भी है। तो ये 10 रिवायत कर रहे हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो पहले दौरे में इतनी कदीर था, उसके बाद दूसरे दौरे में जो इन सहाबा से रिवायत करते हैं उनकी तादाद भी ऐसे ही बहुत ज्यादा हो जाए। फिर उनसे जो रिवायत करते हैं उनकी तादाद भी बहुत ज्यादा होनी चाहिए, फिर उनसे जो रिवायत करते हैं उनकी तादाद बहुत ज्यादा होनी चाहिए। यहाँ तक कि हदीस कहाँ पहुंच गई? इमाम मालिक तक। इमाम मालिक ने उसे कहाँ रिवायत कर दिया? मुअत्ता मालिक में। तो अब यहाँ पे चीज क्या, वो हदीस ऐसे पहुंच गई इमाम बुखारी तक, इमाम बुखारी ने सही बुखारी में उसे लिखा है, तो अब बात की जरूरत नहीं रही। इमाम बुखारी तक पहुंचने में हर तबके में कदीर तादाद है, बहुत ज्यादा रावी है, बहुत ज्यादा रावी है। यहां तक बात समझ में आई आपको? तो तीसरी कंडीशन क्या है? ये कदीर तादाद सनद के हर तबके में मौजूद है। सनद ये सनद का तबका क्या है? एक तो ये हो गया सहाबी का तबका, दूसरा अल्कामा का तबका, यानी ये ताबई का इताबई है, बात या तो
सुन करके मालूम करता है या सुन करके मालूम करता है या देख करके मालूम करता है। खाना बना हुआ वो खाना आपने सामान पे रखा तो आपने कहा नमक इसमें ज्यादा है, मिर्च ज्यादा है, यानी आपने चेक करके मालूम किया और कहा कि बहुत अच्छा खाना बड़ा टेस्टी है। तो ये किसे मालूम करता है टेस्टी होना? हाँ, जबान से चेक करके मालूम करते हैं खाना टेस्टी है। इस होटल का खाना बड़ा टेस्टी होता है, वहां जाओ वहां से खरीद करके लाओ। यही तो हमको कहां से हासिल होता है? खाने की खुशबू से हासिल नहीं होता है, उसका रंग देख करके हासिल नहीं होता है, बल्कि उसको चखते हैं तो मालूम होता है कि खाना बड़ा अच्छा है। कितने हो गए आपके? चार हो गए। सुन करके देख करके चख करके सबका तालमेल नहीं चाहिए। पांचवा है हाथ से छू के मालूम करते हैं। कपड़ा आप जो जाते हैं तो फिर तो हाथ से छू के मालूम करते हैं कपड़ा कैसा है, बहुत साफ है, बहुत चिकना है कपड़ा, ये बहुत नरम है, बहुत मोटा है। आप हाथ से छू करके कोई चीज मानो, किसी का हाथ पकड़ा आपने तो हाथ पकड़ा, हाथ को पकड़ने के बाद मालूम हुआ कि हाथ बहुत नरम है, उसका साफ होना कैसे मालूम हुआ? छूने से। अब कितने हो गए? हाँ, किसे क्या कहा जाता है? आवाज से। दूसरी जबान में दूसरे अल्फाज होते हैं, हर जबान में ये चीज पाई जाती है कि कोई भी चीज आपको जो मालूम करना होता है दायरी तौर पर, तो ये उसके पांच तरीके हैं। या तो आप छू करके मालूम करेंगे, या सुन करके मालूम करेंगे, या चख करके मालूम करेंगे, सुन करके मालूम करेंगे, या देख करके मालूम करेंगे। वही मालूम करने का तरीका। एक चीज है, कोई चीज इन पांचों चीजों से हट करके सिर्फ आंखों से मालूम करें, इससे आप इसे मालूम करें, उसको आप कहते हैं ये हिस्सा है और वो आप। जैसे आप कहते हैं दो और दो मिल करके, दो और दो मिल करके चार होते हैं। दो और दो मिलकर कितने होते हैं बोलिए? 22 नहीं हो सकते? दो और दो लिखेंगे तो 22 है, 22 नहीं हो सकते? हो सकता है नहीं? तो दो और दो मिलके चार होते हैं, ये कैसे मालूम किया जाता है? आप बस ये सुन करके देख करके ऐसा ये असली चीज है, ये कि दो और दो मिलाएंगे कितना हो जाएगा? चार। जो मैथमेटिक की चीजें न्यूमेरिकल होती है वो किससे आती है? आप बस बकिया ये चीजें इससे मालूम नहीं होती है। अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो अब ये हदीस के बारे में आ गया। हदीसों का ताल्लुक भी इन्हीं पांच चीजों के इर्द गिर्द घूमता है। जब सहाबी बयान करता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों से, तो या तो ये कहेगा कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये करते हुए देखा, या ये कहेगा कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना। यानी जब आप जबान से कोई बात कहते हैं तो क्या कहते हैं? मैंने कहते हुए सुना। जब आप कोई काम करते हैं, नमाज पढ़ रहे थे आप तो नमाज कैसे पढ़ रहे, तो क्या कहते हैं? मैंने देखा। यही ज्यादा होता है, देखा और सुना। तीसरा क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पसीने के बारे में सहाबी कहते हैं उससे बेहतर कोई खुशबू मैंने नहीं सुना। ये क्या हुआ? सुना। सहाबी ये कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने हाथ मिलाया तो उससे ज्यादा नरम हाथ हमने किसी का नहीं पाया। ये क्या हुआ? सुना। अभी क्या बाकी रह गया? अब चख तो नहीं सकते, अल्लाह के रसूल पर तो हम कैसे लिए वो चीज तो नहीं है।
ही आती है, यही चीजें आती हैं, लेकिन इन चार में से दो ही चीजें ज्यादा आती हैं, क्या है? देखा और सुना। इसीलिए जब भी आप हदीस पढ़ेंगे तो आखिर में जब सहाबी का नाम आता है, जैसे अभी हदीस जो पहली हमने पढ़ी उसमें क्या था, उमर बिन खत्ताब قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, वो क्या कहते हैं, سمعت मैंने सुना, या सहाबी का कहते हैं رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, मैंने देखा, رأيت का मैंने पहले देखा। तो अब ये चौथी कंडीशन क्या है उसके लिए, अब आइए उसके लिए चौथी शर्त ये है कि सहाबी आखिर में जो बयान कर रहा है आखिरी तबका सहाबी का ही होगा, ये हमें लिखा है जो आखिरी तबका किसका होता है, सहाबी का। मैंने देखा या मैंने सुना ये कौन कहेगा, अल्लाह के रसूल से मैंने सुना या मैंने देखा कौन कहेगा, ये सहाबी है। तो ये सहाबी जो रिवायत कर रहा है हदीस को आखिर में ये कहे कि मैंने सुना या मैंने देखा, यानी उस खबर का ताल्लुक किससे हो, हिस्से हो, देखने सुनने सूंघने या पकड़ने से छूने से, उससे उसका ताल्लुक, अकल से उसका ताल्लुक। उस खबर का ताल्लुक किससे हो, हिस्से हो, इसको हमने समझाया आपको, हिस्से क्या है, ये जो चीजें हमको देख करके सुन करके सूंघ करके चख करके और हाथ से छू करके मालूम होती हैं, उसे हिस कहा है। जो अकल से मालूम होती है उसे अकल ही कहते हैं। तो हिस ही अकल के मुकाबले में अरबी में इस्तेमाल करते हैं, हम वही अरबी का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है, उसे जो इंसान के पास हिस है पांच हिस, उसके जरिए से उसे मालूम किया जाता है, सुन करके सूंघ करके चख करके देख करके या छू करके। आखिर में बयान करने वाला ऐसे ही बयान करे, ये खबर के मुतवातिर होने के लिए चौथी शर्त है। मैं अभी नौबत देता हूँ, इतनी लंबी जो बात कही मैंने अभी भी सिर्फ इतने थोड़े में वा दिए, आप देखो क्या है। शर्त में दो आएंगे, अपने हिस्से पांच में
कोई सुनने का भी नहीं। ये लफ्ज जो है हम इस्तेमाल किए हुए थे इसलिए कि वो पूरी चीजें ना सकती, तो मैंने कहा हदीस में ज्यादा ये किया था। लेकिन अगर खबर ने शुरू में भी ये बात कही थी आप लोगों से कि ये जो मुहद्दिसीन का तरीका है हदीस को मालूम करने का, उसकी तहकीक करने का, ये आपके दरमियान जो खबरें होती हैं, जो न्यूज आती है, उसको तहकीक करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते, उसको तहकीक करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते। अब कोई आदमी किसी होटल के बारे में कहता है वो खाना बहुत लजीज होता है, बड़ा टेस्टी होता है, आपको तहकीक करना टेस्टी है या नहीं है, तो क्या कहेंगे उसे? या ये कहेंगे कि वो बयान करने की टाइम में कहे कि मैंने चेक करके देखा कि वो खाना बड़ा टेस्टी है, उसके लिहाज से चीजें बयान की जाती है। लेकिन हदीस में ये नहीं आता है, ज्यादा क्या आता है आपको सुनने का और देखने का। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई काम किया है, सहाबी ने देखा है, कहता है मैंने आपको ये करते हुए देखा, या आपने कोई बात कही है तो सहाबी जो उस हदीस को रिवायत करते हैं वो कहते हैं मैंने आपको ये कहते हुए सुना है। ये चार कंडीशन है किसके लिए? हदीस के मुतवातिर होने के लिए चार कंडीशन है। अगर ये चारों कंडीशन किसी हदीस के अंदर पाई जाती है तो कहा जाता है ये हदीस मुतवातिर है, ये हदीस मुतवातिर है। कुरान की जो किरातें हैं उसके बारे में कहा जाता है कि सारी किरातें ये सात या दस ये मुतवातिर है। जब हम कहते हैं मुतवातिर है तो उसका मतलब यही होता है कि इतनी तादाद में ये किरात हर तबके में लोगों ने सुनी है और पढ़ी है जिनका झूठ पर इत्तेफाक करना मुमकिन, तो कहते हैं ये मुतवातिर है। ऐसे ही मामला है, ठीक है, यहां पर बात आपको सामने आ गई है। इसी तरह कहा जाता है मुतवातिर। बोलिए जी, हाँ, अब मसला अगर अकल का है तो उसे मुतवातिर कहेंगे या नहीं कहेंगे, क्योंकि हम क्या कहें उसका ताल्लुक किससे हो, इससे हो, अकल से ना। क्यों ये बात कही जाती है कि अकल से ना हो? क्योंकि मुतवातिर होना और ना होना ये हमेशा हिस में आता है। अकल में कोई एक आदमी भी आपसे कहता है कि दो और दो मिलकर चार होते हैं तो वो कोई मसला ही उसके अंदर नहीं आता, वो तो दो दो मिलकर चार होते ही। कोई भी अकली बात होती है जो आपके सामने बयान की गई उसका ताल्लुक खबर से नहीं है तो समझ जाइए कि उसके लिए मुतवातिर होने का कोई मामला आता ही नहीं है। मुतवातिर की बात कहां कही जाती है? जहां ये इम्कान होता है कि वो झूठ बोल सकता है, जहां हमें तहकीक करनी। इसलिए अगर कोई एक ही आदमी आपसे कह रहा है कि दो औरतों में के चार होता है तो दो औरतों में के चार होता है यकीन हमको हासिल हो जाता है, उसमें कुछ सोचने का मौका नहीं, तो उसमें मुतवातिर होने की ना होने की बात नहीं कही। यानी कोई सहाबी ये कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी तो मेरा अंदाजा ये है कि आपने सूरह फातिहा के साथ कोई और सूरह पढ़ी, ये ना अंदाजा कि आपने इतना पढ़ा, ये उस सहाबी का बयान करना ये खबर कहलाता है और ये इस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक अमल को उन्होंने देखा है और उसके लिहाज से वो बयान। बकिया जो ये अंदाजा बयान कर रहे हैं, अंदाजा बयान करना उनका अपने आप में, ये अंदाजा अगर चीज किससे ताल्लुक रखता है? अकल से ताल्लुक रखता है, लेकिन असल हदीस वो देखने से ताल्लुक है जो पेश कर रहे हैं, वो अमल पेश कर रहे हैं अल्लाह के रसूल का, इसका ताल्लुक किससे है? देखने से। जी हदीस में नहीं आता है, हदीस में ही आता ही नहीं। जब भी जो बयान करेगा वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई अमल होगा, देखा होगा उसे बयान करेगा, सुना होगा उसे बयान। तो हदीस की रिवायत करने में अकल का मामला नहीं आता है। अगर आता है तो सिर्फ उसके याद करने के लिहाज से आता है कि उसको सही से याद किया है या नहीं किया है,
उसमें नहीं आता। और मैंने ये भी कहा कि ये जो हम बातें कह रहे हैं कवर के कारणों से पूरी बहस हम बयान कर रहे हैं, ये सिर्फ इसलिए बयान कर रहे हैं कि यही तरीका आप आम खबर की भी तहकीक, जो खबरें आपके पास आती हैं उसकी तहकीक में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के लिए बातें पेश कर बोला, मैंने आपसे कहा सुनने का, चखने का, हाथ से छू करके मालूम करने का, आम तरीके से हादिस में ये बातें जी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्से में थे, सहाबी ने देखा क्या कहा कि मैंने देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्से में थे। नहीं कैसे मालूम किया हो? देखे
थोड़ी देर के लिए मुतवातिर अहादीस की तादाद कितनी है। जो मेरे पर झूठ बोले जान बुझ
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बोलने के कारण से उसकी हुर्मत और उसकी शिद्दत, उसके बारे में ये हदीस है, मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिन अन्नार। उर्दू में कहते हैं जिसने उस पर झूठ कहा जानबूझकर वो अपना ठिकाना जहन्नम बनाया। ये हदीस एक बड़ी तादाद में रिवायत की है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और इस पर सबका इत्तेफाक है कि ये मुतवातिर हदीस है। कैसी हदीस है ये? मुतवातिर। इसे क्या कहा जाता है? मुतवातिर लफ्ज़ी कहा जाता है। यानी सारे सहाबा ने वही बात बयान की है, एक हदीस थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है, और एक बड़ी तादाद ने सहाबा में से उसे बयान किया। जब सहाबा में बड़ी तादाद तो समझिए कि बाद में रहेगी होगा। आम तरीके से यही होता है कि तादाद बाद में बढ़ती जाती है, राज होती है, सहाबा में कुछ कम हो लेकिन बाद में बढ़ती जाती है। ये मुतवातिर लफ्ज़ी है। मुतवातिर मानवी का मतलब ये होता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई, यानी जो हदीस बयान की है या जो आपने किया है, वो किसी एक मौके की बात नहीं है। किसी मौके से किसी सहाबी ने एक बात रिवायत की है, दूसरे सहाबी ने कोई और बात किसी मौके से रिवायत की है, तीसरे सहाबी ने कोई और बात रिवायत की है, लेकिन सारी अहादीस में कोई एक चीज ऐसी रहती है जो सब में पाई जाती है। पर मिसाल देखिए, सहाबी रिवायत करते हुए कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नज़र हुआ हाँ दो कब्र के पास से, तो आपने कहा इन दोनों को अज़ाब होगा। सुने होगी हदीस बहुत ज्यादा। फिर आपने कहा कि किसी बड़ी चीज में इनको अज़ाब नहीं हो रहा है बल्कि चीज में, लेकिन वो उसका लिहाज नहीं करते थे। एक उसमें से चुगली करता था, दूसरे पेशाब के छींटे से बचता नहीं था। एक वाकया है, ये वाकया जो हुआ जो आपके साथ जैसा हुआ वो बड़ी तादाद में नहीं थे, तो इस वाकये को बड़ी तादाद में लोगों ने रिवायत नहीं किया। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने रिवायत किया, इसको बड़ी तादाद में लोगों ने रिवायत नहीं किया, लेकिन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक यहूदिया के तालुक से ये बात कही कि उसको कब्र में अज़ाब हो रहा है और उसके घर वाले रो रहे हैं। ये दूसरा वाक़या हुआ अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की हदीस को रिवायत करते हुए कहते हैं कि मय्यित को उसके कब्र में अज़ाब दिया जाता है उसके घर वालों के रोने की वजह से। कितनी होगी हदीसें? ये सब अलग अलग अगर आप देखेंगे तो कोई भी तादाद बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन तीनों चीजों में क्या चीज पाई जा रही है? कब्र का अज़ाब। पहले में भी ये है कि मरीज को क्या हो रहा है? कब्र में अज़ाब हो रहा है। दूसरे में भी ये कि उस यहूदिया को अज़ाब हो रहा है। तीसरे में भी ये बात है कि मरीज को अज़ाब दिया जा रहा है। और भी हदीसें आप पढ़े हैं इस सिलसिले में कि अल्लाह के रसूल कहते हैं कि जब मरीज दफनाने के बाद जब वापस हो जाते हैं तो आखिर उससे सवाल किया जाता है। फिर अगर नेक हुआ तो जन्नत की नेमतें होती हैं, बुरा हुआ तो अज़ाब। ऐसी आपको दसियों रिवायतें मिल जाएंगी जिसमें तज़किरा किसका है? कब्र के अज़ाब का। तो कहा जाता है इसमें कि कब्र का अज़ाब इन सारी रिवायतों में है, तो इसे मुतवातिर मानवी का मुतवातिर मानवी। तो ऐसी बहुत सी अहादीस हैं कि उन सारी अहादीस में कोई खास चीज मुश्किल होती है। हाथ उठाकर दुआ करना, कैसे? हाथ उठाकर दुआ करना, दुआ करने में हाथ उठाना। कई अहादीस की ये बात आई है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इस्तिस्का की नमाज के लिए गए तो आपने हाथ उठा के दुआ मांगी। आज जो है आपने ऐसा प्रकट नहीं किया था। इसी तरीके से और भी दूसरे जो है इसमें है कि आपने हाथ उठाया और अल्लाह ताला से दुआ मांगी। ये भी है इसमें कि अगर कोई बंदा हाथ उठा के दुआ मांगता है तो अल्लाह ताला खाली हाथ वापस नहीं करता। तो ऐसी बहुत सारी अहादीस हैं जिसमें तज़किरा किसका
उन तमाम महाद्वीप में मुतवाके, लेकिन इसे क्या कहते हैं मुतवाके मानवी है। पहले में और इसमें क्या फर्क हुआ? पहले में वही हदीस बड़ी तादाद में सहाबा ने रिवायत किया है, दूसरे में यह कि वही हदीस नहीं बल्कि अलग अलग अहादीस हैं, लेकिन उन तमाम अहादीस में कोई एक चीज पाई जाती है, सब में वो चीज पाई जाती है, तो उतने हिस्से को कहा जाता है कि ये मुतवाके है। इसीलिए कब्र का अज़ाब, कब्र के अज़ाब का जो लोग इनकार करते हैं, क्या कहा जाता है अहले बिदअत में से, वो इस बात को मानते हैं कि मुतवाके किसका फायदा पहुंचाती है? यकीन, ये तो मुतवाके है। कब्र का आदाब साबित होना ये क्या है? मुतवाके नहीं, मुतवाके क्या है? ये मुतवाके मानवी। कसीर तादाद के लोगों ने ये बयान किया है, जिससे मालूम होता है कि कब्र में आजाब आजाब होगा। ठीक है, ये तीसरा क्या है मुतवाके आमली, जिसे मुतवाके आमली कहते हैं। अमल तवातुर के साथ चला है, पांच वक्त की नमाज हम पढ़ते हैं, पांच वक्त की ये नमाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लेकर के आज तक हम तवातुर के साथ ही अमल चला है, यानी कसीर तादाद ये अमल ऐसे ही करते आ रहे हैं। अगरचे कि किसी हदीस में ऐसी हदीस जिसको एक बड़ी तादाद में लोगों ने रिवायत किया हो कि ये नमाज पांच वक्त की है, ना भी हो अमल पाया, अल्फाज नहीं पाए जा रहे, क्या पाया जा रहा है? अमल पाया जा रहा है। ऐसे ही ये चीज चली आ रही है उस वक्त से लेकर के आज तक, तो ये मुतवाके क्या कहलाती है? अमल ही कहलाती है। इसीलिए हमने कहा मुतवाके की तादाद तो अमल जोड़ लीजिए, पूरा हज का मामला उस वक्त से लेकर के अब तक चला, ज़कात का मामला इसी तरीके से, रोजे का मामला, नमाज के जो मसाइल है, वजू के जो मसाइल है, ये सारे मसाइल कैसे चले आ रहे हैं? तवातुर के साथ चले आ रहे हैं उस जमाने से लेकर के आज तक। तो इस तवातुर की वजह से ये बात कही जाती है कि ये तवातुर से साबित है, तो इसे मुतवातिर अमली कहा जाएगा, मुतवातिर अमली कहा जाएगा, और ये बड़ी तादाद है। तो अब मैंने आपसे कहा, फिर हम उसकी तरफ आते हैं, अहादीस बोलिए मुतवातिर कसीर था, मुतवातिर अहादीस कसीर था, बहुत थोड़ी नहीं, ऐसा लोग सोचते हैं कि मुतवातिर होने से बहुत थोड़ी सी होगी, वैसा नहीं है, ये मुतवातिर अहादीस भी बहुत ज्यादा है, कम नहीं है। कब ये बात ज्यादा समझ में आती है? जब आप इन तीनों किस्मों को जहन में रखेंगे तो आपको ये बात ज्यादा। हाँ, वो तादाद तवाके के बीच में ये होता है कि कोई एक ही हदीस बहुत सारे सहाबा रिवायत करते हैं, तो इसकी तादाद कम है, लेकिन जब आप ये समझ लें कि मुतवाके मानवी भी होती है और मुतवाके अमली भी होती है, तो मुतवाके अहादीस की तादाद बहुत ज्यादा है, कम नहीं है। ये चंद बातें आपके सामने आई इसके ताल्लुक से, असल हदीस आज का हम ये दस मिनट शुरू करते हैं। एक सवाल आपके सामने छोड़ देता हूँ, एक हफ्ता सोचने के लिए। ये कहा कि जिसको कसीर तादाद ने रिवायत किया, किस तादाद को आप कसीर कहेंगे? चार को, दस को, बीस को, तीस को, पचास को, सत्तर को, सौ को, दो सौ को, तीन सौ को, सात सौ, किसको आप कसीर कहेंगे? हमें ये कैसे मालूम होगा कि ये बड़ी तादाद? एक आदमी कहता है चार को ये बड़ी तादाद है, दूसरा कहता नहीं चार तो बहुत थोड़े लोग हैं, बहुत कम है, कम से कम कितना होना चाहिए? दस होना चाहिए, तो हम कहेंगे कुछ ज्यादा है। दूसरा कहता है दस भी ज्यादा नहीं है, सत्तर होना चाहिए कम से कम, तो हम कहेंगे बड़ी तादाद है। तो ये बड़ी तादाद, उसकी तादाद है क्या? जब तक आप मुतय्यन नहीं करेंगे तब तक हम कैसे इसको मानेंगे? सवाल आता है नहीं जी, उसके बारे में सोच लीजिएगा इंशाअल्लाह। आगे तक हमें उसके बारे में बात करेंगे कि कसीर तादाद या बड़ी तादाद किसे कहें। एक अहादीस को बोलेंगे, एक से ज्यादा को, एक एक रावी जो है उसको अहाद कहेंगे,
वैसा असल में नहीं है इसमें, मैं बताऊँ इसमें वैसा नहीं है। यहाँ तक कि इसके मुकाबले में आहार कहा जाता है, आहार में मशहूर है, असीज है, गरीब है। आगे चल के आहार की जब बातें हैं तो आहार का मतलब मुहद्दिसीन के यहाँ ये नहीं होता कि रावी है, इसमें रावी तीन भी होता है कभी आहार ही है, दो भी होता है कभी क्या कहते हैं आहार ही है। ये कथीर तादाद के मुकाबले में तो आहार होता है, तो कथीर तादाद किसे कहेंगे ये सवाल बहरहाल रहता है। तो इंशाल्लाह आपने जब सोचिए उसके बारे में फिर आइंदा